अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आप सबका टेक्निकल AhsAn ऑफिशियल के चैनल पर खुशामदीद। आज की वीडियो हाउ टू ऑपरेट ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, स्पेशली हायर वॉशिंग मशीन ऑटोमेटिक। जो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन होती हैं उनको कैसे ऑपरेट करते हैं, उनको चलाने का क्या तरीकाकार होता है, तो उसके अलावा इसमें जो सर्फ यूज़ करते हैं वो कौन सा होता है, और इसके अलावा कितने कपड़े एट अ टाइम एक वॉश में हम डालते हैं। और इसके अलावा इस वीडियो में देखेंगे कि कौन कौन सी प्रिकॉशंस होती हैं, कौन कौन सी केयर हमने करनी होती है मशीन को लो लाइफ चलाने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको पहले मशीन की लुक दिखाता हूँ। ये देखिए हाई ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, इसका मॉडल नंबर HWM-951678। दोबारा रिपीट करता हूँ, HWM-951678, जो कि बेहतरीन वॉशिंग मशीन है, जो कपड़ों को बिल्कुल क्लीन और बिल्कुल तैयार से वॉश करती है। बहुत अच्छी वॉशिंग इसकी है, जो मुझे पर्सनली बहुत पसंद आई है। उसको मैं आपको अंदर से दफ़ा लुक दिखाता हूँ इसकी। इसके आप बटन्स देखें, इसका मैंने ऊपर से कवर हटाया, इसका अंदर से आप देखें बिल्कुल नीट क्लीन वॉश करती है। अच्छा इसका रिजल्ट है, अच्छा इसका फीडबैक है। तो हम बात करते हैं इसको प्रिकॉशंस की, कौन कौन सी जो हमें केयर करनी होती है जिसकी वजह से ये लॉन्ग लाइफ चलती है। तो आपको मैं लेके चलता हूँ उसके ट्रक के अंदर। तो ये आप देख रहे हैं, ये दो फिल्टर लगी होती हैं इनके दो साइड्स पे, 1 और ये 2। इन दोनों को आपने हर वॉश के बाद नहीं, बल्कि जब आपका काम खत्म हो जाए, आपने 2 वॉश कर ली, 1 दिन में 3 वॉश कर ली, और काम खत्म हो जाए, आपने इसको वॉश करना है। कैसे करना है वॉश? इसके अंदर एक जो फाइबर्स होते हैं, जो रेशे होते हैं कपड़ों के, जब वो निकलते हैं तो यहाँ जाली के अंदर जाके फंस जाती है। ये जाली होती है, इसे आप निकाल के वॉश करें। थोड़ा पानी लगा के भी आप वॉश कर सकते हैं, ठीक है। और वापस आप उसी जगह पे इसको दबा के अंदर थोड़ा सा प्रेस करें और आराम से चला दें। इस तरह आप लगा के दोनों फिल्टर्स को आपने वॉश के बाद जब आप बिल्कुल काम करना खत्म कर लें, तब आपने इसको बिल्कुल साफ करके वापस लगा देना है। और एक और इसकी प्रिकॉशन होती है, जहाँ से पानी कनेक्शन आपने दिया होता है, जहाँ से पानी आ रहा होता है, इसके अंदर एक छोटी सी एक जाली लगी होती है, ब्लू कलर छोटी सी। इसको आप ओपन करके जाली निकाल के कब करना है आपने, वो आपने 1 मंथ के बाद जब आपने ले ली है, आप वो डेट नोट कर लें। आपने 1 मंथ के बाद इसको जाली को निकाल के वॉश कर लेना, ताकि जो पानी टैंकी से आ रहा है ना, उसमें जो कोई ज़रात होते हैं, जो कोई कुछ भी ऐसा कोई मटीरियल वगैरह होता है जो टैंकी में से गंदी होती है, हो जाती है वक्त के साथ साथ, तो वो पानी को जाली वहाँ लगाते हैं, ताकि पानी साफ पानी अंदर वो भेजे ट्रक के अंदर। जो भी पार्टिकल्स होते हैं पीछे जाली के अंदर लगाए जाते हैं। और 1 मंथ के बाद ऐसे करते हैं। और 1 मंथ के बाद इसको आप खाली वॉश करते हैं, बगैर कपड़े इसमें नहीं डालने आपने बिल्कुल खाली इसको वॉश करना है। उससे क्या होता है कि मशीन अपने आप ही अपने स्पेयर पार्ट्स को खुद ही वॉश कर लेती है, ड्रम को खुद ही वॉश कर लेती है, खुद ही सुखा लेती है, खुद ही वो अपने आप को रिफ्रेश कर लेती है। तो वो उस बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे कितने हमने कपड़े डालने हैं, किस तरह इसको चलाना है, कौन से सर्फ यूज़ करना है। तो अब सर्फ के बारे में बताता हूँ कि आप एरियल आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा सर्फ एक्सेल मैटिक भी होता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। जो हम पर्सनली यूज़ करता हूँ मैं अपने वॉशिंग के लिए, वो ये सर्फ है, सर्फ एक्सेल टॉप लोड मैटिक। आप एरियल भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। टॉप लोड का ये मैटिक, ये आपको कम से कम 385 to 400 का इजीली अवेलेबल होता है। किसी भी सुपर स्टोर में जाके आप इसे परचेज कर सकते हैं। ये सर्फ डालने आप तो कितनी क्वांटिटी डालनी है, कितनी आपने क्वांटिटी कपड़ों की रखनी है और कहाँ तक रखनी है, और पानी के बारे में तमाम डिटेल आपको हम गाइड करने लगे हैं। तो सबसे पहले
फिल्टर के जहाँ देखते हैं यहाँ तक कपड़े मैक्सिमम यहाँ तक आ जाए बस। आपने कपड़ों को पुश नहीं करना, प्रेस नहीं करना, दबाना नहीं ताकि और जगह बच जाए। जितने कपड़े यहाँ से इजीली आप डालेंगे एक दफ़ा में उतने आपने रखने हैं। इसको फोर्स नहीं करना, प्रेशर नहीं देना, आपने इजीली आपने कपड़ों को डालना है। और सर्फ डालने की जगह यहाँ पे है, आप यहाँ सर्फ डाल सकते हैं, ठीक है। कम से कम 5 to 6 स्पून आप डाल लें। कपड़े अगर ज़्यादा गंदे हैं तो 6 डाल दें, अगर ज़्यादा गंदे नहीं है तो 5 भी डाल सकते हैं। या आप उसमें जो भी होते हैं सॉफ्टनर होते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, या डिटर्जेंट डालें या सॉफ्टनर डालें। आप इसको आपसे बंद कर दें तो आप इसको मशीन को इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपको लाइट रुक जाती है, मैं 10 से 12 कपड़े सामने डालता हूँ गर्म के अंदर। पानी ऑन करेंगे, सर्फ डालेंगे, मशीन को ऑपरेट करेंगे और आपको मैं चला के दिखाऊंगा हायर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन कैसे ऑपरेट की जाती है। तो मैं कपड़े डाल रहा हूँ उसके अंदर। तो अब हम ड्रम के अंदर कपड़े डालते हैं। तो जैसे मैंने पहले बता चुका हूँ कि 10 से 12 दिन आप कपड़े इसमें डाल सकते हैं। कपड़े छोटे बड़े मिक्स होते हैं तो आप इसी स्पेस में इस्तेमाल कर सकते हैं। मैक्सिमम 12 दिन की तो कपड़े डाल के सबसे पहले एक 2 तो ये देखिए मैंने निशानों तक कपड़े ये 12 जो कपड़े ये मैंने निशानों तक डाल दिए। कोई मैंने फोर्स नहीं किया, कोई दबाया नहीं, कोई सिंपल मैंने कपड़े डाल के इसको आपके सामने डाल दिए ये देख सकते हैं इसको। तो अब हम सर्फ डाल देंगे इसको। सर्फ डालने से पहले हमने ये बड़े नीचे मेन स्विच नीचे कर दिया। उसके अलावा जो पानी का हमने जो कनेक्शन दिया है इसमें जो नल का नल लगा हुआ है उसको हमने ये ओपन कर दिया। ये अपने आप पानी मशीन लेगी भी, उसको वॉश करेगी और पानी जो पुराना पानी होगा वो ऐसे पाइप के जरिए वो निकाल देगी। अब हम डालते हैं इसके अंदर सर्फ। आप कपड़ों के हिसाब से सर्फ में डाल सकते हैं आराम से। मैं इसमें 6 टेबल स्पून मैं इसमें डालूंगा। टेबल स्पून आप कोई भी चम्मच जो खाने का चम्मच होता है उस हिसाब से आप इसके अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। ज़्यादा कपड़े गंदे हैं तो 6 डाल दें, नहीं ज़्यादा गंदे तो 5 भी आप डाल सकते हैं। तो हम सर्फ डालते हैं इसमें। तो इसमें मैंने 6 टेबल स्पून ऐड कर दी है। इसको मैंने यहाँ से किया इसको बंद, ठीक है। इसको बंद कर दें, जो जे सर गिर भी जाए खैर है, उसको कुछ नहीं फ़र्क पड़ता। आपने सिंपल इसको आराम से ज़रा प्रेस, शीशे को आपने ज़रा प्रेस दबाना नहीं है, ये अपने आप ही खुद ही ये बंद हो जाएगा। तो आप इसको वॉश करेंगे, ठीक है। यहाँ से हमने पावर के बटन को किया। इसको आपने कॉटन पे ही रखना है। इसको आपने घुमा के कॉटन के अलावा किसी भी नहीं करना ताकि जो बेस्ट वॉश कॉटन को दे, ताकि कॉटन आपकी खराब ना हो, कपड़ा आपका जो होगा बिल्कुल सही से वॉश होगा, ठीक है। वाटर लेवल पे गए, हाई किया, सिंपल वॉश कर लिया। इसको स्पिन या कुछ नहीं चाहिए, टाइम 46 मिनट। सिंपल आपने इसको स्टार्ट किया तो ये लॉक हो गया। ये अपने आप पानी लेगी, देखिए वो अपने आप पानी ले रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं। मुझे टाइम ऊपर शो हो रहा है, अभी बता रहा है कि स्पिन वॉश में, ठीक है। उसके अलावा वाटर लेवल हाई इसका कॉटन पे है, हर चीज़ आपको डिस्प्ले शो कर रहा है। अगर पानी आप कोई मोटर भी चलाएंगे, मोटर पानी चलाएंगे, पानी की मोटर, तो पानी ज़्यादा प्रेशर से आएगा तो ज़्यादा अच्छी तरह से ज़्यादा पानी मशीन ले पाएगी। जो भी है जो टैंकी है